तो हेलो एंड वेलकम दोस्तों, आप देख रहे हैं एंड्रॉइड जंक्शन यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है रूपेश। दोस्तों आज चलिए शुरू कर लेते हैं आज की वीडियो। दोस्तों आज की वीडियो में हम सीखेंगे ना कि पेटीएम से आप बैंक अकाउंट को कैसे रिमूव करेंगे, कैसे डिलीट करेंगे। अक्सर हम लोग होते हैं ना तो कहीं कहीं बैंक अकाउंट ऐड हो जाता है तो एक थोड़ा सा डर हो जाता है मन में, तो किस तरह से पेटीएम से बैंक अकाउंट को डिलीट करेंगे, कैसे हटाएंगे, इसी के बारे में हम बात करेंगे। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं, समझ लेते हैं कैसे कैसे क्या करना है। वीडियो पसंद आएगी तो इस वीडियो को आखिरी में लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चलिए इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले हम पेटीएम ऐप को ओपन करेंगे, हमारे सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा जैसा कि आप देख पा रहे हो। आइए यहाँ पे देखते हैं कैसे कैसे क्या करना है। तो यहाँ पे देख लीजिए कॉर्नर पे आपकी प्रोफाइल दिखाई जाएगी, सिंपल इस प्रोफाइल पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। इस प्रोफाइल पे जैसे ही क्लिक करेंगे कि ऑप्शन दिखेगा डिफॉल्ट बैंक अकाउंट का, ठीक है, इस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। सेकेंड नंबर पे इस पे क्लिक करेंगे तो आपके जितने बैंक अकाउंट लिंक होंगे ना सभी के सभी दिखाई देंगे। देखिए मेरा तो यहाँ पे 3-4 लिंक है, एक यहाँ पे मैं एक अकाउंट रिमूव करके दिखाता हूँ। जैसे देखिए मेरा यहाँ पे जो लास्ट वाला है ना स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, ये भी लिंक है, तो इसको हम क्या करेंगे हटाएंगे। तो सिंपल हम क्या करेंगे यहाँ पे रिमूव अकाउंट पे क्लिक करना होगा, ठीक है। जिस बैंक को हटाना उसके नीचे लिखा रहेगा रिमूव अकाउंट, हम इस पर क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करते रिमूव हो जाएगा। बहुत आसानी से रिमूव हो जाता है दोस्तों, घबराने वाली बात नहीं। देखिए रिमूव हो गया, रिमूव का मतलब ऐसा लिंक हो गया, अब कहीं कोई दिक्कत नहीं, आपका लिंक नहीं है अब पेटीएम से ये वाला अकाउंट। तो इस तरह से आप रिमूव कर सकते हो। देखिए मैंने यहाँ से इसको भी कर दिया, ठीक है, बस एक ही बचा रहेगा, इसी का यूज करेंगे। तो दोस्तों देख ले सकते हैं आप इस तरह से कुछ अपना बैंक अकाउंट आप लिंक कर सकते हैं पेटीएम से। तो मेरी यदि ट्रिक पसंद आई हो, वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलेंगे दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। बाय दोस्तों।